बच्चों, आज हम ओ मात्रा के शब्द लेके आए हैं और हमारा चैनल जो है आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस जो भी हैं वो आप उन्हें देख सकेंगे। क्योंकि हम एक ही स्टेप बाई स्टेप लेके चलेंगे और पूरा जो है इंग्लिश सीखने का जो मेथड है और हिंदी पढ़ने का जो तरीका है पूरा ही हम आपको यहाँ बताएंगे इसी चैनल के माध्यम से, ओम लर्निंग पॉइंट। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए पढ़ते हैं साउंड ऑफ ओ से बनने वाले शब्द। कुछ शब्दों को वैसे आप चाहें तो जितना चाहें उतना बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम कुछ शब्दों को पढ़ेंगे, उनके माध्यम से हम और शब्दों को समझ सकते हैं। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। साउंड ऑफ ओ। तो साउंड ऑफ ओ, साउंड ऑफ ओ, ओ मीन्स ओ। अब ओ को ओ की तरह बोलेंगे। तो शुरू करते हैं साउंड ऑफ ओ। तो ओ पी ओप, ओ पी ओप, पी ओ पी ओप, ओ पी ओप, ओ पी ओप, पी ओ पी पॉप, एल ओ पी लॉप, एल ओ पी लॉप, टी ओ पी टॉप, एस ओ पी शॉप, डी ओ पी डॉप, बी ओ पी बॉप, एच ओ पी हॉप, एच ओ पी हॉप, ओ एन ऑन, एन ओ एन नॉन, ओ एन ऑन, ओ एन ऑन, ओ एन ऑन, एन ओ एन नॉन, वी ओ एन वोन, टी ओ एन टॉन, टी ओ एन टॉन, पी एच ओ एन ई फोन, पी एच ओ एन ई फोन, बी ओ एन बोन, बी ओ एन बोन, टी ओ एन टॉन, टी ओ एन टॉन। तो ओ एन ऑन, बी ओ एन बोन, पी एच ओ एन ई फोन, टी ओ पी टी ओ एन टॉन, वी ओ एन बोन, एन ओ एन नॉन, ओ एन ऑन। यहाँ पे देखो ओ पी ओप, तो एच ओ पी होप, बी ओ पी बॉप। आइए अब अगला पढ़ते हैं। ओ डी ओड, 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 आर ओ डी रोड, एल ओ डी, एल ओ डी लोड, एल ओ डी लोड, एन ओ डी नोड, एन ओ डी नोड, पी ओ डी पॉड, पी ओ डी पॉड, यानी पा ओ डा पॉड, पा ओ डा पॉड, पी ओ डी पॉड, बी ओ डी बोर्ड, बी ओ डी बोर्ड, सी ओ डी कोड, सी ओ डी कोड, एच ओ पी होप, एच ओ पी होप, एच ओ डी होड, सॉरी एच ओ डी होड, एम ओ डी मोड, एम ओ डी मोड, एस ओ डी सोड, एस ओ डी सोड, जेड जे ओ डी जोड, जे ओ डी जोड, ओ डबल एस ओस, ओ डबल एस ओस, ओ डबल एस ओस, ओ डबल एस ओस, बी ओ डबल एस बॉस, बी ओ डबल एस बॉस, एल ओ डबल एस लॉस, एल ओ डबल एस लॉस, पी ओ डबल एस पॉस, पी ओ डबल एस क्या हुआ पॉस,
POSS पॉस, POSS पॉस। TOSS टॉस, TOSS टॉस। NOSS नॉस, NOSS नॉस, NOSS नॉस, NOSS नॉस। OM ओम, OM ओम। BOM बोम, BOM बोम। MOM मोम, OM ओम, BOM बोम। MOM मोम, SOM सोम, JOM जोम। LOM लोम, LOM लोम। POM पोम, TOM टॉम, POM पोम, TOM टॉम। ROM रोम, ROM रोम, ROM रोम, ROM रोम। HOM होम, होम। ZOM जोम। FOM फोम, FOM फोम, FOM फोम। हाँ, ये OB से बनने वाले शब्द OB ओब, OB ओब, OB ओब। ROB रोब, ROB रोब। MOB मोब, MOB मोब। GOB गोब, GOB गोब। GOB गोब। जी का गा होता है बेटा, जब जी के बाद O आए या A आए तो जी का गा होता है, या जी के बाद U आए तब भी गा होता है। तो GOB गोब, जी का गा गी, तो जी का गी बोलेंगे तो GOB गोब यानी GOB गोब। HOB होब, HOB होब। BOB बॉब, BOB बॉब। क्योंकि OB ओब तो BOB बॉब, OB ओब, BOB बॉब। COB कॉब, OB ओब, COB कॉब। सी के बाद अगर OAU हो तो सी का उच्चारण सा नहीं होता है बल्कि का होता है। जब सी के बाद OU या A बावल आए तो सी का उच्चारण सा नहीं होता है बल्कि सी का उच्चारण का होता है। तो COA के जब सी के बाद AOU इन 3 वोवेल में से कोई भी वोवेल आता है तो सी का उच्चारण का होता है। इसीलिए सी को के बोलते हैं, तो के का उच्चारण कर रहा हूँ। COB कोब यानी KOB कोब। FOB फोब, FOB फोब। ON ओन, ON ओन। OF ओफ, OL ओल, OL ओल, OL ओल, OL ओल। OF ओफ, OS ओस, OS ओस। देखो OS ओस, BOS बॉस, OR और, POR पोर, TOR टोर, DOR डोर, TOR टोर। OS ओस तो OR और, OR और, POR पोर। अब OZ ओज, OZ ओज हो गया, OZ ओज तो BOZ बोझ, FOS फोज। OX ऑक्स, OX ऑक्स, OX ऑक्स तो FOX फॉक्स, BOX बॉक्स, LOX लॉक्स, TOX टॉक्स, FOX फॉक्स। तो BOX बॉक्स, TOX टॉक्स, MOX मॉक्स, MOX मॉक्स। OT ओट, OT ओट।
SOT शॉट, SOT शॉट, OT ओट, OT ओट, OT ओट, SOT शॉट, NOT नोट, MOT मोट, LOT लॉट, HOT हॉट, GOT गोट, GOT गोट, WOT वोट, VOT वोट, OX ऑक्स, ZOX जॉक्स, POX पॉक्स, FOX फॉक्स, FOX फॉक्स, COX कॉक्स, NOW आउ, NOW नाउ, OW आउ, NOW नाउ, OW आउ, NOW, OW आउ, NOW नाउ, BOW बाउ, HOW हाउ। तो हमने आज साउंड ऑफ ओ से बनने वाले शब्दों को पढ़ा है, कुछ शब्दों को पढ़ा है। हम और भी शब्द होते हैं, फिर OG ओग होगा, तो FOG फॉग। बहुत से शब्द हैं जो हमने आज पढ़े हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे पढ़ा है, बताया है हमने, सभी बच्चों को क्लियरली बता दिया है। तो जितने बच्चे हैं सब पढ़ेंगे इसको, और वो भी ओप करके पढ़ेंगे तो पढ़ पाएंगे अच्छे तरीके से। प्यारे बच्चे इस पर ध्यान से देंगे। और हम देख रहे हैं कि इसमें OT ओट कैसे बना है ना। तो आप इसे पढ़ सकते हैं अच्छे तरीके से। OT ओट, POT ओट, साउंड ऑफ ओ, और साउंड ऑफ ओ, OP ओप, POP पोप, LOP लोप। और हमारा साउंड ऑफ यू पढ़ने के लिए आप अगले पार्ट का इंतज़ार कीजिए, शीघ्र ही वो उपलब्ध हो जाएगा। और शीघ्र ही साउंड ऑफ यू पढ़ेंगे आप साउंड ओ के बाद, क्योंकि साउंड आई जो है वो पहले हम डाल चुके हैं बनाकर। ये साउंड ऑफ आई को IT इट या SIT सिट ये पढ़ा चुका हूँ, और साउंड ऑफ ई को भी पढ़ा चुका हूँ, साउंड ऑफ ए भी पढ़ा चुका हूँ। तो अब हमारा नंबर साउंड ऑफ ओ की है, वो था, वो भी आज पूरा हो गया है। तो नेक्स्ट आप अगली बार आप साउंड ऑफ यू को पढ़ेंगे अगले चैनल में, अगले पार्ट में। तो बाय बाय बच्चों, इसे बार बार पढ़ना जिससे आप समझ सकें। और